कि हम भी जाने वाले सामने क्या कहूँगा। हाँ? मैं क्या कहूँ? अभी छोटा स्विमिंग जैसा लग रहा है। हाँ मजा आ रहा है। जाइए जाइए, मजा आ रहा है। हाँ? गड्ढा है ना, बहुत गड्ढा है। हम लोग आए लेकिन हाँ नंबर बन रहा है। हाँ आगे ना कोई दिक्कत नहीं है, हमारे को बता दूंगा। जंप करूंगा यहाँ पे, अभी यहाँ से मैं कैसा झरना के पास नहाने में फुल मजा आ गया। कूद कूद के उछल उछल के नहाए हैं। लगा है कि झरना में आए थे। यार कोतिबीरा का खूबसूरत सा नज़ारा है। वाटरफॉल है। अरे ये वाटरफॉल, अभी पानी बहुत कम है तो जो व्यूज है ना वाटरफॉल का वो थोड़ा फीका पड़ गया। पर जैसे ही पानी, अभी बरसात के सीजन आने वाले हैं, वाटरफॉल का नज़ारा काफ़ी बेहतरीन हो जाएगा। अब चलते हैं मंदिर परिसर की ओर। हाँ यार, ब्लॉगिंग करने में मज़ा आता है थोड़ा बहुत। यार देखो पूरा पसीना निकल रहा है यार हम लोग। तरबतर है भाई। कोतिबीरा का बेहतरीन व्यू है। इसको चारों तरफ धूप में क्या दिखेगा। अंदर चलते हैं क्या? देख तो यार नहीं लेंगे। सेल्फी करते रहो, मैं बाइक लेके आ रहा हूँ ना। कोतिबीरा मंदिर है ना, ये वाला है हनुमान मंदिर। ये मंदिर काफ़ी बेहतरीन है भाई।